अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ अपने बर्ड्स की प्रोग्रेस होता है टेम जो होते हैं उनकी। और ये कोई ऐसी ख़ास वीडियो नहीं है, इसमें सिर्फ रैंडम वीडियो, मतलब कि ऐसे फालतू बैठा होता है। वो 2 दिन से वीडियो भी नहीं बनी है मेरी इस वजह से। और आज मैं बोलूँगा आपको, आज मुझे ये पूछना है कि मैं लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जो बोलता हूँ बहुत कम वीडियो में बोला है वैसे तो मैंने, और आप ये बोल लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जो मैं बोलता हूँ ना बहुत कम वीडियो में, तो मैं वो सोच रहा हूँ कि मैं वो शुरू में बोलूँ, क्योंकि एंड में नहीं होता है कि मोबाइल बना जाता वो कैमरा बना। पहले तो कैमरा बनाता था, वो कैमरा बना जाता था क्योंकि बैटरी इशू था। तो ये मोबाइल पे बना रहा हूँ अभी, इस वजह से मैं मतलब कभी मोबाइल पे बनाता हूँ तो किसी कॉल आ गई या ऐसी जल्दबाजी में बंद कर दी मैंने, मोबाइल ऊपर से बंद किया तो वीडियो बंद हो जाती है। इस वजह से मैंने सोच रहा था कि अब शुरू में ही बोल दूँ लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जो है, तो आप बताइएगा, कमेंट में बता सकते हैं। और देखिए ऊपर बैठे हुए 1 2 2 3 4 और देखें जोड़ खा रहे हैं, ये जोड़ा लग रहा है, देखें जोड़ा। क्योंकि सीज़न आई है इनके, वैसे तो 12 महीने होता है, लेकिन ये सीज़न होता है कि हर परिंदा ना मीटिंग में आया होता है, मतलब कि जोड़ा खा रहा होता है। देखें ये सूरज और ये कोको है, इसका नाम कोको है। कोको इधर के बैठ गया, सूरज नहीं पर बैठा हुआ भी देख सकते हैं आप। ये तकरीबन एक ये जोड़ा है, ये मादी आके बैठी है, जैसे ये मादी आके बैठी है अभी। इसका नर कहाँ है? इसका नर ये गिरे वाला बैठा हुआ है, ऊपर ये गिरे जो बैठा हुआ है, ये जो बैठा हुआ है ना अभी, ये इसका नर है। ये फिरंगी, ये चूहा, लेकिन सारे देख रहे हैं मेरी तरफ। और ये बैठा हुआ टूफो, ये रंगीला, और वो क्या नाम है उसका, टोफो, रंगीला और ये चूहा, और कोको भी है, उसका भी जोड़ा नहीं लगा हुआ। चूहा इधर बैठा हुआ है, और मैं आपको करीब से भी दिखा दूँ। ये चूहा है, ये स्काई शॉट है, ये रंगीला है, ये कोको, ये येलो है कोको है, ये सूरज येलो वाला। ये दोनों का जोड़ा भी मैंने दिखाया मीटिंग पे। ये वाइट वाला, ये वो है अनमोल, और ये गिरे, ये जोड़ा है। और को ये टोफो ये आके बैठ गया, टोफो। 4 देखें ये बैठे हुए 4, ये करीब से दिखा रहा हूँ, ये थोड़ा तंग भी करना है ना मुझे, जो थोड़ा वीडियो ये वो आ नहीं रही होगी अच्छी। ये आ गया, ये गया अनमोल। आज मैं चिड़िया की वीडियो दिखा दूँ आपको, चिड़िया जो है ये देख सकते हैं, चिड़िया कैनल पे बैठी रहती है। मैंने बाहर निकाल के भी दिखाता हूँ आपको, लेकिन ये बाहर निकलने में ना काटते हैं आजकल, और काटना इनका होता है, हमारे तो मज़े आते हैं। मतलब जब चुपते रहेगा सुई चुभ रही है, काटना। ये देखें, ये पकड़ ली मैंने, बाहर आ जा। ज़्यादा ज़ोर से पकड़ने नहीं चल रहा, क्योंकि मैंने आपको दिखाई थी ऑस्ट्रेलियन की। एक बार रुक जाएगा वीडियो अगर थोड़ा, इनका बाढ़ तो मेरे कमरे में बहुत होता है इनकी वजह से। ये देख सकते हैं, ये चिड़िया माशाल्लाह हेल्थ अच्छी है, लेकिन उड़ेगी ये उड़ के गई, इधर बैठ गई, वो बैठ गए। अब दूसरी निकालेंगे हम, दोनों माशाल्लाह बड़ी तंग करती है मुझे, ये बनाने में भी तंग करती है और खाने में भी। देख सकते हैं ये गई, ये आके बैठ गई कारपेट के ऊपर, ये इधर बैठ गई। तीसरी निकालेंगे, इसमें शायद मोशन लगे हुए हैं, देख सकते हैं। जस्ट मैं इनके ज़्यादा चेकिंग कर रहा हूँ, खिलाई पिलाई मैं बहुत अच्छी। ये देखें इतनी माशाल्लाह की तेज है, ये वो जगह एक वो बैठी हुई, एक वो बैठी हुई, तो ये दी, ये दी, 3 ये हो गई।
अब इनको पकड़ के बंद करेंगे। देखिए काटा, हटते ये सी, ये काट रही है, देखेंगे काटेंगे। ये काटा, पकड़ ली बोटी, पकड़ ली बोटी मेरी, पकड़ ली, ये पकड़ी बोटी, पकड़ी बोटी के अंदर। इसको ढक देता हूँ मैं, क्योंकि ना अंधेरा पसंद करती है, मेरे पास तो अंधेरा पसंद करती है, बाहर बाहर वाली का पता नहीं मुझे। ये डालो ऊपर, रात में तो बंद करता हूँ मैं ज़रूर। दोनों ये बैठी हो ना, इनमें इनका मुझे हाथ पता नहीं है बच्चों का। देखिए ये मोशन में चीज़ नहीं सही है, ये भी सही है। माशाल्लाह हेल्थ तो बहुत अच्छी है दोनों की काटती हैं। इनको मैं फीडिंग का दिखाता हूँ स्ट्रेंज, उनको देखा फीडिंग भी कर रही होंगी। बाहर निकाल के देखते हैं। देखिए मांग रही है, दूसरी देखें ये भी खा लिया। देखें ये फीडिंग मांग रही, मतलब पेट खाली है उसका भी। थोड़ी सी अभी मैं दिखा रहा हूँ फीडिंग, वैसे तो दिखाने चाहिए, अभी मैंने देने का टाइम नहीं है, लेकिन मैंने वो वीडियो बन रही है तो फीडिंग भी दिखा दूँ, ये भी सोचा मैंने। और देखें तीसरी थोड़ा थोड़ा मैंने दिया इनको। ये देखें ये काटती है, ये काटती है, ये देखते हैं फीडिंग मांग। चले मोबाइल की बैटरी लो हो गई है, इस वजह से वीडियो बंद करना पड़ लिया। ऐसे लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब जरूर कर दिएगा, और जाते हुए बेल आइकन जरूर दबा दिएगा आपको नेक्स्ट वीडियो अच्छी चाहिए तो। अल्लाह हाफिज़।